तो गाइस, आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप अपने सेंटी टॉय के इंजन को कैसे स्मूथली ट्रैक के ऊपर रन करा सकते हैं। तो उसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना होगा। तो ये देख सकते हो फ्रंट साइड है आपका ट्रेन का। इसके नीचे जो गार्ड कह सकते हो, जो भी हो, मेरे को अभी यह नाम याद नहीं आ रहा। तो इसे हमें क्या काट के छोटा करना है, बस जस्ट इतना सही करना है। अब इसके लिए कुछ भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आप सैंड पेपर का यूज़ कर सकते हो या दीवार पे लगा के रब कर सकते हो, ताकि नीचे से इसका जो लेंथ है कम हो जाए। तो इसके लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ जो मेरे पास के मिनी ग्राइंडर है, इसी का ही मैं यूज़ करूँगा। अगर आपको भी ये परचेज़ करना है तो मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो। अगर हाँ आपको भी मॉडल ट्रेन का शौक़ है, आपको फ्रिक्वेंटली मतलब छेद करने का या ग्राइंड करने का ज़रूरत है, तो आप ज़रूर ले सकते हो इसे। तो फटाफट से मैं इसे काट लेता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे मैंने काट लिया है। तो गाइस, यहाँ पे होता है हमारा फ्रंट वाला काटना कंप्लीट। जो एक्सेस प्लास्टिक है वो मैं निकाल देता हूँ। बट देन मैं आपको क्या साइड बाय साइड कंपेयर करके दिखाता हूँ कितना फ़र्क हो चुका है दोनों में, देख सकते हो। तो ऐसे ही बैक साइड में मैं करूँगा। तो फटाफट से बैक साइड का कंप्लीट कर लेते हैं। तो गाइस, यहाँ पे बैक साइड हो चुका है कंप्लीट, और जो भी एक्सेस प्लास्टिक है उसे भी हम निकाल लेंगे। तो देन हो जाता है हमारा इंजन मॉडिफाई पूरा कंप्लीट। अभी ये जो इंजन है एबल है स्मूथली रन करने के लिए। तो आप देख सकते हो साइड बाय साइड कितना फ़र्क आ चुका है नीचे से। तो देन आप इसे आराम से चला सकते हो। तो उससे पहले मैं कुछ इंजन में आपको दिखा देता हूँ जिसके साथ मैंने ये ऑलरेडी कर रखा है। तो एक बार नज़र डाल लेते हैं उन इंजनों के ऊपर जो आज तक आप वीडियो में देखते आ रहे हो। तो गाइस, ये रहा जितने भी मैं लोकोमोटिव यूज़ करता हूँ उनका मैं एक बार बेस दिखा देता हूँ आप सभी को। जैसे कि ये वाला है ट्रेन है, इसे मैंने आपको याद होगा तो शायद दिखाया भी था मैंने एक वीडियो में। तो इसका भी मैंने बेस यहाँ से काट रखा है। एक सेकंड फोकस कर लेता हूँ। ये देखो गाइस, इसका भी बेस यहाँ से कटा हुआ है। ये हमारा चैनल का फर्स्ट ट्रेन है सेंटी टॉय का। तो एकदम टूट चुका है तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी दिखा देता हूँ। ये रहा एक और सेंटी टॉय का इंजन। देखो, इसके नीचे से भी कटा हुआ है जो कि मैंने ऑलरेडी काट रखा है। ये हमारा आरसी सेंटी टॉय का लोकोमोटिव। अगर ये देखना कैसे बनाना है तो मैं आई बटन में दे दूंगा, तो वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो। और हाँ गाइज, इसका फीचर तो आपको पता ही होगा। तो यहाँ से ये स्लो डाउन हो जाता है। जैसे यहाँ पे बटन है तो ये नॉर्मल स्पीड में चलेगा, जैसे इसे हम ऊपर करेंगे तो ये स्लो चलेगा। तो इसका भी मैं आई बटन में लिंक दे दूँगा कैसे बनाना है आपको। तो गाइस, ये रहा एक और लोकोमोटिव जो रिसेंटली इस वीडियो में दिखाया मैंने कैसे इसका जो बेस है हमने इसे काटा है। और ये पैसेंजर ट्रेन का लोकोमोटिव, इसका भी मैंने काट रखा है, यहाँ से देख सकते हो। और ये है
देख सकते हो ये नॉर्मल है, इसका मैंने कुछ नहीं किया, ये एज़ इट इज़ ऐसा ही रहेगा। तो कंपैरिजन के लिए मैंने इसे अभी भी बचा के रखा है, पता नहीं, आई होप इन फ्यूचर इसे भी मैं। तो गाइस यही रीज़न के वजह से मेरे वीडियो में आप इतने स्मूथली ट्रेन को चलते हुए देख पाते हो। तो गाइस ये रहा हमारा सेटअप, जहाँ पे हमने कार्गो ट्रेन का अनबॉक्सिंग करके दिखाया था, अनबॉक्सिंग और रनिंग टेस्टिंग। सो गाइस इस वीडियो में मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा जो हमने इंजन का निचला हिस्सा जो काटा था हमने, वो वर्थ इट है या नहीं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये वाला इंजन ट्राई करेंगे, जिसका हमने, ये आपका नॉर्मल इंजन है, इसके साथ हमने कुछ नहीं किया। तो इसका बेस देख सकते हो एज़ इट इज़ वैसा ही है जैसे मैन्युफैक्चर होके आता है। तो फटाफट से इसे चला के दिखा देते हैं। लगा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे हमारा जो कोचेस का जॉइंट है वो लग चुका है। तो फटाफट से इंजन को करते हैं चालू, देखते हैं सही से चल पाता है या नहीं। देख सकते हो गाइस यहीं पे स्टक हो रहा है। स्टक होने का रीज़न नहीं है, देख सकते हैं। एक बार थोड़ा सा हम पुल करेंगे आगे से, नहीं चल रहा। हाँ अब चलने लग गया। अब देखो गाइस दोबारा यहाँ पे जो है स्टक कर गया। थोड़ा सा हम धक्का देंगे इसे, ये चल गया हमारा ट्रेन। यहाँ पे दोबारा स्टक कर दिया। देखो यहाँ पे दोबारा स्टक कर गया हमारा इंजन। दोबारा लगा रहा हूँ मैं धक्का, देखो फिर से यहाँ पे स्टक कर गया। देखो यहाँ पे दोबारा स्टक कर गया हमारा इंजन। तो ये तो अब देख ही चुके हैं। अब हम हमारा ये वाला इंजन ट्राई करेंगे जिसका बेस हमने काट रखा है। देख सकते हो भाई इसका जो बेस है कटा हुआ है। एक सेकंड फोकस कर लेता हूँ। ये रहा गाइस जो इंजन हमने काटा था। तो फटाफट से इसे लगा के टेस्ट करते हैं। एक हाथ से कैमरा पकड़ा हुआ ना तो दिक्कत है इस वजह से। लग गया फाइनली। तो गाइस करते हैं इसका स्विच ऑन, देखते हैं ये सही से चल पाता है या नहीं। तो ये कर दे हमने चालू, देखो गाइस तो गाइस यहाँ पे इस प्लग की वजह से यहाँ पे डिटेल हो चुका है ट्रेन। तो गाइस यहाँ पे मेरे को कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है, आप अपने आंखों से देख ही लिया क्या वर्थ इट है या नहीं। तो आई होप ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। तो ऐसे ही मैं इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आता हूँ इस चैनल पे। और अपना सजेशन कमेंट में ज़रूर बताना नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक में चाहिए, तो मैं इन फ्यूचर बनाने की ज़रूर कोशिश करूँगा और लेके आऊँगा।